الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم آمنت بالله صدق الله العظيم جزاك الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما ابتدا ہے رب ذوالجلال کے پاک و بابرکت نام سے جو رحمان و رحیم ہے اور لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہوں نبی آخر الزماں آقا دو جہاں سرور کائنات سید الانبیاء المرسلین صاحب کعب قوسین محمد مصطفیٰ احمد مشتبہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ناظرین محترم آپ دیکھ رہے ہیں ماہ مقدس ماہ مبارک کے سلسلے میں ANN نیوز کی خصوصی افطار ٹرانسمیشن ایمان رمضان پاکستان بھر سے اور دنیا میں جہاں کہیں سعودی عرب میں امارات میں قطر میں بحرین میں امریکہ میں یورپ میں جتنے بھی ناظرین ہمیں دیکھ رہے ہیں سب کو السلام علیکم ایمان رمضان میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں ناظرین محترم آج 18 رمضان 1441 اور 12 مئی 2020 ہے اشرہ مغفرت ہم سے رخصت ہو رہا ہے اشرہ مغفرت کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو دعا یوں تعلیم فرمائی استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الی اے اللہ مجھے بخش دے اے اللہ میرے گناہوں کو بخش دے اور میں تیری ہی جانب رجوع کرتا ہوں ناظرین دعا ہے اللہ پاک مجھے آپ کو ساری امت مسلمہ کو اس ماہ مقدس میں اس ماہ مبارک میں نازل ہونے والی اپنی رحمتوں اپنی جانب سے نازل ہونے والی برکتوں اور مغفرتوں میں حصہ عطا فرما دے ناظرین ہم آج کے اس پروگرام میں گفتگو کریں گے حقوق العباد پر اللہ رب العزت کے حقوق ہیں وہ چاہے تو معاف کر دے چاہے تو پوچھ لے یقیناً اللہ کے حقوق بندے اور رب کا معاملہ ہے مگر جہاں بات ہوتی ہے حقوق العباد کی تو حقوق العباد کی ادائیگی معاشرے کا حسن بھی ہے اور معاشرے میں سکون اور ترقی کا باعث بھی ہمارے آج کے دور میں اس موجودہ فی زمانہ جتنے بھی مسائل ہیں اور شرور نے اور بے سکونی نے ہمیں گھیر رکھا ہے کہیں نہ کہیں ان میں ہماری کوتاہیوں کا اور ہماری جانب سے حقوق ادا نہ کرنے کا حقوق کو صحیح طریقے سے ادا نہ کرنے کا ہمارا طرز عمل اس میں ذمہ دار ہے ناظرین ہم میں سے اکثر لوگ اپنے حقوق تو یاد رکھتے ہیں لیکن دوسروں کے ہم پر کیا حقوق ہیں یہ ہمیں یاد نہیں رہتا ہم اسی پر گفتگو کریں گے آج کے اس پروگرام میں ناظرین محترم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پاک کلام سے آج کے اس پروگرام کا آغاز ہو چکا ہے ٹرانسمیشن کے پہلے حصے میں ہم جائیں گے جناب محمد ذیشان قادری کی جانب میں انہیں اپنے آج کے اس پروگرام میں خوش آمدید بھی کہتا ہوں اور ہم ان سے گزارش کریں گے کہ یہ اللہ رب العزت کی حمد و ثنا اور اس کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف اشعار کی زبان میں کر کے میرے آپ کے ہم سب کے دلوں کو منور کریں دوسرے حصے میں ہم بات کریں گے حقوق العباد پر اور ہمیں جوائن کریں گے دوسرے حصے میں معروف موٹیویشنل سپیکر پبلک سپیکر ہیں لائف کوچ اور ٹرینر ہیں جناب وقار طیب اور ان کے ساتھ علی عمران ممتاز آپ بچوں کے ادب میں پاکستان بھر میں ایک مایا ناز حیثیت کے حامل ہیں ناظرین ہم پروگرام میں آگے بڑھنے سے پہلے
जाएंगे ज़ीशान कादरी की जानिब और उनसे गुजारिश करेंगे कि हमदे बारी ताला से आज के इस प्रोग्राम का आगाज़ करें। आँख उठे तेरे लिए, आँख उठे तेरे लिए, खुलते हैं लब तेरे लिए, अल्लाह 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 हो, अल्लाह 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 हो, मेरा जीना मेरा मरना ए मेरे रब तेरे लिए, अल्लाह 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 हो, अल्लाह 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 हो, दायरा तेरी रजा परकार मेरी जिंदगी, दायरा तेरी रजा परकार मेरी जिंदगी, हर तमन्ना हर इरादा, हर तमन्ना हर इरादा, हर तलब तलब तेरे लिए, अल्लाह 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 हो, अल्लाह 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 हो, रोशनी हो या देरा तुझिस में गाफिल नहीं, रोशनी हो या देरा तुझिस में गाफिल नहीं, मेरा दिल तेरे लिए है, मेरा दिन तेरे लिए है, मेरी शब तेरे लिए, अल्लाह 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 हो, अल्लाह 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 हो। माशाल्लाह माशाल्लाह सुभानअल्लाह, बहुत खूबसूरती से बड़े ही जोश से मोहब्बत से आपने अल्लाह सुबहानहू व तआला की तारीफ़ बयान फरमाई। अल्लाह पाक मुझसे आपसे सब सुनने वालों से देखने वालों से कबूल फरमाए। नाज़रीन मोहतरम, हम एक दफ़ा फिर ज़ीशान कादरी से ही गुजारिश करेंगे, क्यों कि अल्लाह ताला का ज़िक्र हो और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र ना हो ये किसी मुसलमान को जेब नहीं देता, ना ही ये हमारी मोहब्बतों को गवारा है। हम गुजारिश करेंगे ज़ीशान कादरी से, आइए हम सब मिलकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में हाज़िरी देते हैं। रुक लेती है आपकी निस्बत, तेरे जितने भी हम पे चलते हैं रोक लेती है आपकी निस्बत, तीर जितने भी हम पे चलते हैं ये कर्म है हुजूर का हम पर, ये कर्म है हुजूर का हम पर, के आने वाले अजाब टलते हैं
ये कर्म है हुजूर का हम पर के आने वाले अजाब टलते हैं और अपनी औकात सिर्फ ते कुछ नहीं बात सिर्फ इतनी है कि कल भी टुकड़ों पे उनके पलते थे कल भी टुकड़ों पे उनके पलते थे अभी टुकड़ों पे उनके पलते हैं ये करम है हुजूर का हम पर के आने वाले अजाब टलते हैं और वो ही भरते हैं झोलिया सब की क्योंकि वो समझते हैं बोलियां सबकी आओ दरबार मुस्तफा को चले आओ दरबार मुस्तफा में बिके क्योंकि खोटे सिक्के वहीं पे चलते हैं ये कर्म है हुजूर का हम पर के आने वाले अजाब टलते हैं ये कर्म है हुजूर का हम पर के आने वाले अजाब टलते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह क्या कहने क्या कहने। जज़ाकल्लाह खैर मोहम्मद ज़ीशान कादरी। अल्लाह पाक आपकी मोहब्बतों को सारे मुसलमानों की जानिब से कबूल फरमाए, आपकी तौफीकात में बहुत इजाफ़ा फरमाए। आपने बड़ी मोहब्बत से बड़ी दिल लगी से दिल जोई से आप नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सनाखानी की। नाज़रीन मोहतरम आज का मौजू बहुत ही हसास है, हकूकुल इबाद। एक बंदे पर एक मुसलमान पर उसके करीब रहने वालों के क्या क्या हुकूक हैं, अगर हम में से हर शख्स इसी बात पर तवज्जो दे तो यकीनन मुआशरे का कोई भी फ़र्द महरूम नहीं रहेगा। नाज़रीन मोहतरम इस मौजू पर गुफ्तगू करेंगे लेकिन यहाँ पर वक्त हुआ है एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। बोले दिल की बोलिया जायके की जुबा है शमा बोले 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 दिल बोले कोई डिश आई लव यू कहे कोई मिस यू का सिग्नल बने शमा की हो मैं फिर रौनक ने पीछे बोले की बोलिया साइक की सुबह है शमा कभी मम्मी का है दुलार
टॉयस हेल्थ फॉर्मूला के साथ शमा कुकिंग ऑयल एंड शमा वनस्पति बोले दिल की बोली। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफ़ा फिर प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। नाज़रीन मोहतरम, आज 18 रमज़ानुल मुबारक 1441 और 12 मई 2020 है। अशरा मगफरत हमसे रुखसत होने जा रहा है। इस माह मुबारक में नाजिल होने वाली अल्लाह सुबहानहु की रहमतें, बरकतें और मगफरतें हम पर साया फिगन हैं। ज़रूरत इस अमर की है कि इस माह मुबारक के रुखसत होने से पहले हमें अपने रब को राज़ी करना है। नाज़रीन मोहतरम, इसीलिए आज हमने इंतखाब किया है जिस मौजू का मैंने प्रोग्राम के शुरू में भी अर्ज़ किया, वो है हकूकुल इबाद। फ़ी ज़माना मुशाहिदे में ये आया है कि हम में से अक्सर लोग ये प्रचार करते तो नज़र आते हैं कि मेरे हकूक क्या हैं। हर शख्स ये गिला करता तो नज़र आता है कि मुझे मेरा हक नहीं मिला, मगर हम इस बात को भूल जाते हैं कि हम पर दूसरों के भी हकूक हैं। आज हम इसी मौजू पर गुफ्तगू करेंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारक का हवाला मुझे याद आ रहा है। मफहूम है, फरमाया, तुम में से कोई शख्स उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक वो खुद अपने लिए जो चीज़ पसंद करे वही अपने भाई के लिए पसंद ना करे। आज हम गुफ्तगू करेंगे हुकूकुल इबाद पर, कौन कौन से अज़ा इसके हो सकते हैं। सबसे पहले हम जाएंगे अपने आज के मुअज़्ज़ज़ मेहमान जनाब वकार तैयब की जानिब। मैं एक दफ़ा फिर आप दोनों मुअज़्ज़ज़ मेहमानों को खुश आमदीद कहते हुए वकार साहब आपसे जानना चाहूँगा, सबसे पहले तो ये फरमाइएगा कि हक कहते किसे हैं, इसकी डेफिनेशन क्या है, हक से मुराद क्या है। बहुत शुक्रिया रूहान साहब यहाँ पे मुझे दावत देने के लिए, और मेरे ख्यालात आपके चैनल के ज़रिए अगर हमारी आवाम तक पहुँच सकें तो ये मेरे लिए एक बहुत बड़ी सादत की बात होगी। इंशाल्लाह मैं कथा कलामी के मज़े चाहते हुए अर्ज़ करूँ, इंशाल्लाह आपको ANN के नाज़रीन पाकिस्तान में कराची से लेकर न सिर्फ कश्मीर तक बल्कि बैरून ममालिक भी कई जगहों पर, सऊदी अरब में, दुबई में, अमारात में, कतर में आपको सुनने वाले नाज़रीन मौजूद हैं। जी इंशाल्लाह, तो इस तरह तो यानी कि हमारे कंधों के ऊपर एक बहुत भारी जिम्मेदारी आयद हो जाती है। और आपने एक बड़ा मुश्किल सवाल पूछा, यानी कि हम ये तो ज़रूर कहते हैं जिस तरह आपने कहा कि हक नहीं मिला मुझे या हक अपना हासिल करना है मुझे, लेकिन इसको अगर हम अल्फाजों में डिफ़ाइन करना चाहें कि हक असल में है क्या, तो मैं इसको किताबी डेफिनेशन से हट के जो मैं समझता हूँ वो यही है कि हक असल में यही है कि आप या मैं कितना डिज़र्व करता हूँ किसी चीज़ को पाना, या क्या मैं उस चीज़ को हासिल करने के काबिल हूँ या नहीं। और अगर मैं काबिल हूँ तो वो चीज़ हासिल करना मेरा हक है, और अगर कोई और काबिल है तो वो उसका हक उसका है, हक है। इकबाल ने बड़ा खूबसूरत शेर कहा था जवाब शिकवा में कि कोई काबिल हो तो हम शाने कई देते हैं, ढूंढने वालों को दुनिया भी नहीं देते। यानी जो काबिल पहले काबिल तो हो और शाने कई, वो शाहाने कई, बादशाहों वाली शान जो है वो हम अता करते हैं। हकूक क्या है, हक क्या है, मेरा हक गज़ब हो गया, मुझे मेरा हक नहीं मिला। मैं समझता हूँ कि तमाम हकूक जो हैं
हक क्या है, हमारा हक और दूसरे का हक, ये सब अल्लाह ताला ने डिफाइन कर दिया है। इसके ऊपर यहाँ पर आकर बहस ही ख़त्म हो जाती है अगर हम कुरान करीम को पढ़ लें और अहदीस को पढ़ लें। कुरान करीम जो हमारे पास होने की ज़रूरत ही नहीं है इधर उधर कहीं जाने की। कुरान करीम अगर आप देखें उसकी जितनी आयात हैं आप उसको एक सिलेबस की सूरत में ढाल सकते हैं कि ये साइंस की आयात हैं, ये सोशल इकोनॉमिक्स है, ये हकूकुल इबाद हैं, ये हकूकुल्ला हैं, ये इबादात हैं। आप उनकी मतलब पूरी किताब बना लें कि हकूकुल इबाद की ये आयात हैं और सोशल मीडिया पे तो हम पढ़ते नहीं है, देखते नहीं है इस अंदाज़ से। उसमें जितनी बातें लिखी हुई हैं यानी कि दूसरों का हक ना खाओ या दूसरों को तकलीफ मत पहुंचाओ या जो भी मतलब हमारे पास वो नॉर्म्स हमें बताए गए हैं तो वो सब हकूक लिबास इसीलिए कहते हैं ना ज़ाब्ता हयात है। ज़ाब्ता हयात बिल्कुल वो तो मुकम्मल यानी कि सिर्फ एक जिंदगी एक मुसलमान के लिए नहीं बल्कि हकूकुल नास। जब भी कुरान करीम के अंदर अगर कोई ख़ास आयत आई है तो उसको या अय्युहल मोमिनून या ईमान वालों और मुसलमान कहकर इस तरह मुखातिब, लेकिन ज़्यादातर आयात जो हैं अगर आप वो देखें तो या अय्युहन नास हैं, ए लोगों, यानी सारे इंसानों के लिए, सारे इंसानों के लिए। तो वो तो हमें अगर हकूक की बात करनी है तो सबसे पहला तो हमारा हक ये है कि क्या हम अल्लाह ताला ने वो जो हमसे बात की है क्या हम वो हक पूरा कर रहे हैं। वो उसको आप पढ़ना शुरू करें तो हमें अंदाज़ा होगा कि उसमें हर बात लिखी हुई है और हमारी किसी किस्म की बहस की या किसी किस्म की मगालते की गुंजाइश ही ख़त्म हो जाती है। यानी ये जो मैं जो समझा हूँ आपकी बात से, आपके कहने का मतलब ये है कि हम जो अंधेरों में घूम रहे होते हैं, मतलब हमें पता नहीं लग रहा कि मेरा हक क्या है या मेरे फ़राइज़ क्या हैं, ये सब हमारी दरअसल कुरान से दूरी के ही सबब है। ऐसे अगर हम सही तरीके से मुतालिया कर लें तो सब कुछ हमारे सामने वाज़े तौर पे मौजूद है। असल में ये इल्म से दूरी है, कुरान करीम जो है वो इल्म का सबसे बड़ा मंबा है और इल्म से दूरी है। इकबाल ने एक बड़ा खूबसूरत शेर कहा था, उन्होंने कहा था जहाँ में दानिश व बीनिश की है किस दर्जा अरज़ानी, कोई शय छुप नहीं सकती के आलम है नूरानी। अभी स्टूडियो की लाइट्स बंद कर दें अंधेरा हो जाएगा हमें कुछ भी नज़र नहीं आएगा। तो असल में ये जो हमारे मुआशरे में हकूक गस्ब कर लिए जाते हैं, एक दूसरे का हकूक मार लिया जाता है, वो जहालत की वजह से है। अगर हम रोशनी इल्म की रोशनी हासिल कर लें तो ये सब कुछ ख़त्म हो जाएगा। अच्छा वकार साहब जज़ाकअल्लाह खैर, बड़ी खूबसूरती से आपने जो है और बड़ी आसान ज़बान में जो है बड़ी दलील के साथ बात को वाज़े किया है। आपकी अभी जो गुफ्तगु से मेरे जहन में एक बात आई, ज़रा इस पर मैं चाहूँगा आप थोड़ी सी रोशनी डालें। आपने फरमाया कि कुरान मुखातिब करता है ज़्यादा जगहों पे या अय्युहन नास कह के, यानी ये सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं, मुसलमानों के लिए तो है सो है, ये दरअसल सारी इंसानियत के लिए जो है वो ज़ाब्ता हयात है। अब मुझे ये फरमाइएगा, एक अमूमी तौर पर मुशाहदे में ये आया है कि हम जो तीसरी दुनिया के लोग या मुसलमान ममालिक में रहने वाले लोग, हम ये गिला करते नज़र आते हैं कि अगर हम अमेरिका और यूरोप की तरक्की देखते हैं तो फिर हम इसको इस बुनियाद पर लेके आ जाते हैं कि जी उनके लिए दुनिया ही जन्नत है, ठीक है, और मुसलमान के लिए तो जन्नत आगे है। तो क्या कहीं इसमें ऐसा लगता है कि उनकी ये तरक्की कुरानी तालीमात पर अमल करने की बदौलत तो नहीं? ऐसा है, बिल्कुल है। देखें अगर एक हम पैटर्न बना दें, मतलब अगर हम साइंस की दुनिया में एक जो नॉर्म्स उनको फॉलो किया जाता है कि अगर ये पैटर्न बना हुआ है, जैसे कोई मशीन बनानी है तो ये वाला फार्मूला है इसका, आप इस फार्मूले के ऊपर अमल करें और वो मशीन आप सारे रूल्स दिए हुए हैं साथ गाइड बुक एक बिल्कुल मतलब आप ये देखें कि जिस तरह अगर किसी ने कागज़ बनाना है या कोई अगर लोहे की कोई चीज़ बनानी है तो उसके अंदर मटीरियल भी वो वाला डालना पड़ेगा। अब वो चीज़ ये नहीं देखती, ये कानून ने फितरत जो है वो ये नहीं देखते कि ये काम जो कर रहा है वो मुसलमान कर रहा है या काफिर कर रहा है, अमेरिका का शहरी कर रहा है या यूरोप का या पाकिस्तानी। हाँ, ये सवाल यूनिवर्सल कानून है, यूनिवर्सल कानून है बिल्कुल। इसके इसको हम ऐसे भी कहते हैं लॉ ऑफ ग्रेविटी। ट्रेनिंग की दुनिया में ये कानून ये बताता है कि अगर आप दसवीं मंजिल से किसी इमारत की दसवीं मंजिल से छलांग लगा रहे हैं तो आपने नीचे ही आना है और आपका हर सूरत में सर फटना है। ग्रेविटी ये नहीं देखेगी बराबर आपके ऊपर अमल के, वो ये नहीं देखेगी रूहान साहब इतना अच्छा प्रोग्राम कर रहे हैं, चले इनको जिया अली इमरान इन्होंने नूरे आलम लिखी है सदारती अवार्ड याफ्ता हैं, चले इसको तो छोड़ देते हैं, या आज इनका अच्छा दिन नहीं गुजर, या फलां शख्स तो बहुत बुरा है चले इसको तो गिरा देते हैं, इनको छोड़ देते हैं, वो सबके ऊपर बराबर काम करेंगे। तो ये जो कानून फितरत है अल्लाह ताला ने कुरान करीम के अंदर, कुरान करीम में 777 आयात बताई जाती हैं जो साइंस के ऊपर हैं, अगर हम उनका मुतालिया करें तो पता चलेगा कि वो कवानीन जो हैं वो सबके लिए वो आफाकी कवानीन है और वो सबके लिए बराबर है, उनके ऊपर जो अमल करेगा वो फलाह पाएगा। हमारा हमारे जो दीन की बुनियादी किताब है वो भी हमें साइंस की दावत दे रही है बिल्कुल, लेकिन इसे हम क्या कहेंगे कि हम एक
ऐसे दौर से गुजर रहे हैं जब असल में हम सिर्फ साइंस की गफलत का शिकार अगर मैं अर्ज करूं सिर्फ साइंस की नहीं गौर व फिक्र की दावत दे रही है। और ये आयत अक्सर आपकी नज़र से भी गुजरी होगी, कुरान करीम के अंदर अल्लाह ताला फरमाते हैं, उस आयत का मफहूम है कि जो लोग हमारी आयात के ऊपर अंधे गूंगे बहरों की तरह गिरते हैं वो जानवरों से भी बदतर हैं। यानी आपको ये नहीं कहा गया कि बस इसको पढ़ते रहो, हमने कुरान करीम, हमने रमज़ान के अंदर इतने सिपारे ख़त्म कर लिए, इतने कुरान ख़त्म कर लिए, ऐसा नहीं। अब देखें कितनी बड़ी ये मतलब एक हक है अल्लाह ताला का कि अल्लाह ने अगर हमें एक किताब दी है तो हम उसको समझें। कितने आपको कितना बुरा लगेगा अगर आपका बेटा या आपका भाई, आप उसको कोई बात कर रहे हों और वो उस बात को समझे ना या गौर से सुने ना। तो अल्लाह ताला ने जो हमें मतलब हमसे कलाम किया, जब हम कहते हैं कि कुरान करीब अल्लाह ताला का कलाम है, हम उस कलाम को सिर्फ सुन रहे हैं, पसे पुछ डाल दें, समझने की कोशिश ना करें, सुन रहे हैं, पढ़ रहे हैं, लेकिन असल में उसके ऊपर ना अमल कर रहे हैं ना उसको समझने की कोशिश कर रहे हैं। तो सबसे पहले तो तमाम चीज़ें जो शुरू होती हैं वो यहाँ से शुरू होती हैं। जब मंबा प्रोफेसर अहमद रफीक अख्तर साहब फरमाते हैं कि इंसान के पास आला और अरफा जाने का सिर्फ एक सूरत है कि वो मुसलसल खुदा के रबते में रहे। जब हम अल्लाह ताला के रबते में रहेंगे तो वहाँ से हमें मालूम होगा कि असल में हमारे इर्द गिर्द जो ये जो 7 अरब इंसान पैदा किए गए हैं, इनका हम पे क्या हक है और हमारे क्या फ़राइज़ हैं। सुभानअल्लाह, जज़ाकअल्लाह वक़ार तैयब साहब। हम अली इमरान आपसे जानना चाहूँगा, मैं थोड़ा सा इस अमर पर आप भी रोशनी डालें कि आप किस एंगल से देखते हैं कि बुनियादी तौर पे हक है किस चीज़ का नाम। हक देखें जी, हकूक अल्लाह और हकूक इबाद, ये दो मुख्तलिफ नाम दो मेन जहते हो गई आमने सामने हैं। अक्सर लोग कहते हैं जी हकूक अल्लाह माफ़ हो सकते हैं, हकूक इबाद माफ़ नहीं हो सकते, जबकि ये बिल्कुल गलत है। अल्लाह के हकूक़ भी माफ़ नहीं होंगे जब तक हम अल्लाह ताला से माफ़ी नहीं मांगेंगे, ठीक है, और हमारे यहाँ रुजू नहीं करेंगे, माफ़ी नहीं मांगेंगे। और यहाँ पे सवाल ये आता है कि हर बार जब भी कहीं बात हो रही होती ही होती है कि हकूक़ अल्लाह माफ़ हो जाएंगे और हकूक़ इबाद माफ़ नहीं होंगे। लोग इंसानों से माफ़ियाँ मांगने लग जाते हैं कि आपने हमने आपके साथ गलत किया, हमें माफ़ी दे दो, लेकिन वो रब जिसकी हमने इबादत करनी है उस रब के भी बहुत से हकूक़ हैं जो हमने अदा करने हैं, और उसकी माफ़ी तो हमें तब ही मिलेगी जब हम अल्लाह से रुजू करेंगे। जैसे बड़ी खूबसूरत बात की, कदा कलामी के माजरे चाहता हूँ, अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन व अतूबु इलैह, यानी या इलाही इस अशरे की दुआ भी यही है ना, मैं तेरी जानिब रुजू करता हूँ। लेकिन मैं आपकी बात से इत्तफाक भी करूँगा, आपने दुरुस्त फरमाया कि अल्लाह ताला के बारे में हम ये राय रखते हैं, लेकिन शायद उसकी वजह यह भी है कि अल्लाह ताला के बारे में ये कहा गया है कुरान और हदीस में कि वो जल्दी मान जाता है, बस बंदे की जाने की देर है, यानी देर हमारी। वो जल्दी क्यों मानता है कि वो सिर्फ यानी कि मोहब्बत तो करता है लेकिन वो दो आंसू मांगता है। सुभानअल्लाह सुभानअल्लाह, तहज्जुद के निजामत के दो, तहज्जुद बहुत लाडली इबादत है और उसमें अगर इंसान दो आंसू गिरा दे तो वो फौरन मान जाता है। उसके भी हकूक हैं, इसका मतलब ये नहीं कि हम इंसानों के हकूक में अल्लाह के हकूक को भूल जाएं। हक यही है कि जिसका हक है उसको दिया जाए, हमारे हकूक हमें खुद ब खुद मिल जाएंगे। हम दूसरों के हकूक तो दे नहीं सकते, अपने हकूक की बात करते हैं और यहीं आकर ना खराबी पैदा होती है और हमारे दिल में मफाद परस्ती शुरू हो जाती है। हम कहते हैं जी हमारा हक हमें मिला नहीं, अब हम इसको किस तरीके से छीनेंगे, हम इसको बताएंगे। वहाँ आके ना इंसानियत ख़त्म होना शुरू हो जाती है, शऊर ख़त्म हो जाता है और इंसान जो है ना जहालत की तरफ रागिब हो जाता है, जबकि होता तालीम याफ्ता है लेकिन थोड़ी सी सोच के फ़र्क से ना वो अपने हक़ से भी महरूम होता है और दूसरों को भी हक़ से महरूम कर देता है। बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया। नाज़रीन मोहतरम, हम गुफ्तगू कर रहे हैं आज के प्रोग्राम में हकूकुल इबाद पर। हम प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में बात करेंगे कि हकूकुल इबाद में वो कौन कौन से ज़रूरी अज़ा हैं जिन पर अमल करना हमारे लिए बहुत ही ज़रूरी है और यही एक बुनियाद बन सकती है एक सेहतमंद मुआशरे के लिए। इस वक्त वक्त हुआ है यहाँ एक ब्रेक का, मैं आपसे गुजारिश करूँगा हमारे साथ रहिएगा। बोले दिल की बोलियां, जायके की जुबान है शमा, बोले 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 दिल बोले शमा, कोई नशी आई लव यू कहे। हो मैं फिर रौनक ने पीछे
Voice Health Formula के साथ शमा कुकिंग ऑयल एंड शमा बनास्पति बोले दिल की बोली। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफ़ा फिर प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। नाज़रीन मोहतरम, ये नशरियात आप तक पेश की जा रही हैं शमा बनास्पति एंड ऑयल, इनके साथ विजवाज ने हमारे साथ ताबुन किया है, जिनका कहना है सफाई निस्फ ईमान है। नाज़रीन मोहतरम, आज मुल्तान और इसके मज़ाफात में इफ्तार का टाइम 7:02 पर है। हम आज के प्रोग्राम के अख्ताम पर भी हसब मामूल दुआ करेंगे। घरों में मौजूद जितने भी लोग हमें सुन रहे हैं, देख रहे हैं, मैं सबसे गुजारिश करूंगा कि इफ्तार की अपनी तैयारियों को, अपने तमाम मामूलात को जल्द अज जल्द समेट कर दुआ में हमारे साथ शरीक हो जाएं। हम गुफ्तगू के सिलसिले को मज़ीद आगे बढ़ाएंगे। हमारे साथ आज प्रोग्राम में मौजूद हैं जनाब अली इमरान मुमताज़, सदारती एवार्ड याफ्ता राइटर हैं, मुसन्निफ़ हैं। इसके अलावा इनके साथ हमारे साथ शरीक हैं जनाब वक़ार तैयब, मारूफ पब्लिक स्पीकर हैं, लाइफ ट्रेनर हैं, कोच हैं। मैं इन दोनों हजरात को एक दफ़ा फिर अपने साथ इस प्रोग्राम में शरीक होने पर शुक्रिया अदा करते हुए बढ़ूंगा जनाब अली इमरान मुमताज़ की जानिब। इमरान साहब, ज़रा रोशनी डालिएगा हदीस मुबारका की रोशनी में। मैं जानना चाहूँगा, आप थोड़ा सा हमारे नाज़रीन के लिए इस पर वजाहत फरमा दें कि एक मुसलमान के मुसलमान पर हुकूक़ कौन कौन से हैं। हदीस शरीफ में आया कि आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक मुसलमान के दूसरे मुसलमान पर 6 हकूक़ हैं। पहला हकूक सलाम करना, दूसरा हकूक किसी भी बात पर मशवरा करना, मशावरत करना, तीसरा हक जो यानी कि है वो ये दिया कि खैर मशवरा करने पर थोड़ी सी ज़रा रोशनी डाल दीजिएगा। यानी मशवरे से यही मुराद है कि अगर एक मुसलमान, एक भाई हमारा अगर अपने भाई कोई काम शुरू कर रहा है तो उसे सही मशवरा, हाँ कोई काम शुरू कर रहा है या कोई ऐसी चीज़ है, कोई ऐसी बात है जो उसे शेयर करता है, उसे मशवरा लेना चाहता है, तो दूसरे मुसलमान भाई का फ़र्ज़ बनता है कि उसको अच्छा मशवरा दे, क्योंकि मशवरा भी एक अमानत है। और इसी तरह इसमें बीमार हो जाए तो उसकी इजादत के लिए चला जाए, अगर छींक आ जाए तो अल्हम्दुलिल्लाह के, और जवाब में दूसरा मुसलमान जरा मकुल्लाह के है। इसी तरह अगर वफात पा जाए तो उसके जनाजे में शिरकत करें। वक़ार साहब, मैं आपसे ये जानना चाहूँगा, इमरान साहब ने वजह जब ये आगाज़ किया इस गुफ्तगू का, तो पहला नुक्ता इन्होंने फरमाया कि मुसलमान का मुसलमान पर हक ये है कि सलाम किया जाए। तो मेरे जहन में आ रहा है कि एक जगह मेरे भी मुताले से ऐसी बात गुजरी कि अगर तुम ये चाहते हो कि तुम्हारी उम्र में या रिस्क में बरकत हो
तो सलाम को आम करो और खाना खिलाओ और रिश्तेदारों के साथ एहसन सलूक करो। तो ये फ़ी ज़माना ये सब चीज़ें जो हैं वो नापेद होती जा रही हैं, ख़ासतन अगर सलाम को ही देखा जाए तो हम जो है वो अगर नहीं जानते किसी को तो सलाम नहीं करते, और नौजवान नस्ल में तो ये चीज़ जो है वो बिल्कुल ही देखने में नहीं आ रही इक्का दुक्का केसेस के अलावा। तो आप ज़रा इस पर रोशनी डालिए कि बहसियत इज्तमाई कौम के ये तर्ज़ अमल दुरुस्त है, या इसको बेहतर करने के लिए माशरे के किन तबकों को अपना किरदार अदा करना होगा, किस तरह से करना होगा? अच्छा, ये बड़ा सेंसिटिव मौजू है, और अगर इसके ऊपर मैं बात करूँ पहले तो तरक्की के हवाले से, अगर हम ये कहें कि इस तरह की कुछ लोग आज समझते हैं कि ये रिवायात या इस्लाम की ये जो बातें हैं या मतलब ये जिन हकूक़ का ज़िक्र किया तो इनकी क्या ज़रूरत है, मैं यहाँ पे अपने नाज़रीन को ये दावत देना चाहूँगा कि पहले तो आप तरक्की के पैमाने तय कर लें। एक तो तरक्की वो है जो मादी तरक्की हो रही है, हम अपने इर्द गिर्द चीज़ें देख रहे हैं, टेक्नोलॉजी है, गैजेट्स हैं, हमारी ज़िंदगी ज़्यादा आरामदेह हो रही है। लेकिन दूसरी तरक्की ये है रूहानी तरक्की, आपकी एक रूह की तरक्की, आपकी ज़हनी तरक्की, अगर उस तरफ हम आएँ तो हम बिल्कुल ज़हनी पसमानदगी का शिकार हैं। मैं आपसे ये मतलब दावत देना चाहूँगा हमारे तमाम नाज़रीन को, इसके ऊपर सोचें कि क्या आज हम सुकून का शिकार हैं या नहीं, मतलब हमारे हम एक नरम बिस्तर के ऊपर तरक्की का रिजल्ट है सुकून। बिल्कुल, अगर आप देखें कि आज हम एक नरम तरीन बिस्तर के ऊपर सोते हैं, हमारे कमरे में एसी लगा हुआ है, बहुत ज़बरदस्त लाइट्स हैं, और जो जो चीज़ हम यानी आराम जो कभी बादशाह जो हैं सिर्फ उनके पास वो मैसर था, और आज हम उस आरामदेह अशिया के ऊपर वो अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, लेकिन हमारी ज़िंदगी से सुकून ख़त्म हो, एक बेचैनी सी, एक अजीब सी कैफियत का हम शिकार हैं। वो इसी वजह से है क्योंकि ये सब जो चीज़ें अल्लाह ताला ने हकूक हमारे डिफाइन किए हैं ये बड़े सोच समझ के कि अल्लाह अज़ीज़ुल हकीम, अल्लाह सबसे बेहतरीन हिकमत वाला है, उसने ये जो तमाम हकूक ये हमारे लिए डिफाइन कर दी, ये हर ज़माने के हिसाब से हैं। आपने तो सलाम करने का मतलब हमने कहा कि आपने कहा तुम पर सलामती हो, मैंने कहा तुम पर भी सलामती हो जवाब में, तो मैं अगर आपको इसका एक टेक्निकल पहलू बताऊँ वो बड़ा खूबसूरत है। मैं जब लो फील करता हूँ यानी लो एस्टीम्ड फील करता हूँ या कॉन्फिडेंस की कमी फील करता था, मेरे घर के पास कम मोटिवेटेड फील, हाँ जी, मुल्तान कैंट का जो रेलवे स्टेशन है उसके पास ही मेरा घर था, तो मैं अक्सर रेलवे स्टेशन पे चला जाता प्लेटफॉर्म पे, तो मैंने एक प्रैक्टिस अपनाई और वो ये थी कि हर आते जाते शख्स को, हर अनजान शख्स को सलाम करना है। सुभानअल्लाह। अब उसके लिए आपको बड़ी करेज चाहिए यकीनन, और मैं करेज के साथ मैं नतीजे का भी मुश्ताक हूँ यकीनन, नाज़रीन जानना चाहेंगे रिजल्ट क्या हुआ। उसका मुशाहिदा मैंने कई सालों तक मतलब इस चीज को ये प्रैक्टिस किया इसके ऊपर। अब होता ये था कि पहले तो एक अनजान शख्स को सलाम करते हुए बड़ी एक हिम्मत चाहिए, हिम्मत हौसले की बात है, तो वो जब मैं करता था, मैं आपको मज़े की चीज़ बताऊं कि अगर 10 लोगों को सलाम किया तो उसमें से 8 जवाब नहीं देते थे, वो हैरानगी से देखते थे पलट कर ऐसे कि मतलब ये कौन शख्स आ गया, क्योंकि अब तो अगर आप जाएं तो घरों में बच्चे वालदैन को सलाम नहीं करते। जो 2-3 लोग जवाब देते थे उसमें से भी कुछ परेशान होकर और अच्छा वालेकुम सलाम या इस तरह से, 1-2 लोग ऐसे होते थे जो बात आगे बढ़ाते थे, और उनसे फिर पता चलता था कि हमारी दुनिया में कैसे कैसे अनमोल हीरे मौजूद हैं। वहाँ से मुझे ज़िंदगी के मुशाहिदात जो मैंने असल में ये जो सारा इल्म है मेरे पास, मतलब जो मामूली सा कलील इल्म है, मैंने वहाँ से लोगों से हासिल किया, लोगों से कहानियाँ सुनना, लोगों की बातें सुनना, पता चलता था कि लोग कितने ज़्यादा डिप्रेस्ड हैं, कितनी परेशानी का शिकार हैं, और 2 मिनट बात करके वो अपनी सारी परेशानियाँ भूल जाते थे। तो मैं अगर आपको ये कहूँ कि मैंने मतलब 1 घंटे के अंदर कोई 20 लोगों को सलाम किया, 20 में से 4 लोगों के साथ बात की, और उन 4 लोगों की ज़िंदगी में थोड़ी सी खुशगवार तब्दीली आई, सिर्फ एक हक पूरा किया, वो ये कि एक मुसलमान दूसरे मुसलमान को देखे तो सलाम करे, वो एक हक पूरा करने की वजह से वो 4-5 लोगों की ज़िंदगी में थोड़ी सी बेहतरी आई। वो घर जाके सोचेंगे ज़रूर ये बच्चा अच्छा बच्चा था, या थोड़े से मेरे इल्म में इजाफा हुआ, मेरा जहनी जो दानिश व फरासत है शायद उसमें इजाफा हुआ, एक हक की बात करूँ। तो इतने सारे जो अल्लाह ताला ने वो बाकी जिस तरह अली इमरान साहब ने 6 हकूक बताए हैं, अगर हम वो सारे पूरे करना शुरू कर दें तो आप सोचें कि क्या हमारा ये मुआशरा जन्नत की मिसाल पेश नहीं करेगा। यकीनन दुरुस्त फरमाया आपने। अच्छा, मुझे ये फरमाइएगा, अभी गुफ्तगू के आगाज़ में आपने ज़िक्र किया हम तरक्की समझते किसे हैं जी, तो मैं यकीनन ये जानना चाहूँगा आपसे कि आप नाज़रीन के लिए ज़रा इस अमर पर भी रोशनी डालें, क्या मादी तरक्की और रूहानी तरक्की लाजिम मलजूम है, यानी जिसे हम तरक्की समझ रहे हैं, अगर चले हम इसी बात को ही ले लें, हम आइडियल बना लें अमेरिका और यूरोप की मौजूदा तरक्की को, तो क्या वो तरक्की
जो हमें नज़र आ रही है वो हासिल करने के बाद आप समझते हैं कि रूहानी सुकून साथ हासिल हो जाता है सब कोई। इकबाल ने कहा था, दिल और अक्ल नज़्म के अंदर है वास्ता तुझे मज़ाहिर से पर बातिन से आशना हूँ मैं। एक आंख, ख्वाजा शमसुद्दीन नज़ीमी साहब फरमाते हैं, एक आंख तो ये है जो ज़ाहरी तौर पे देख रही है और एक आंख अंदर है, और अगर आप गौर करें तो असल में हम बाहर नहीं देख रहे, हम अंदर देख रहे हैं, क्योंकि जो ये रोशनी टकरा कर मेरी आंखों में, आंखों के पर्दे के ऊपर जा रही है और दिमाग को सिग्नल भेज रही है, तो मैं वो पर्दा जो है, वो जो तस्वीर है, वो अंदर की तरफ देख रहा हूँ। हमें ये पहले तो ये बात जानने की ज़रूरत है कि जो ज़ाहरी सतह के ऊपर जो चीज़ें हम देखते हैं उसकी ये गहराई है। डीप लर्निंग इसको कहते हैं, सरफेस लर्निंग और डीप लर्निंग। एक सतही मतलब समंदर की एक सतह है, जिस तरह टाइटैनिक वो टकरा कर तबाह हुआ, तो वो असल में वो ऊपर से नहीं टकराया था, नीचे की तरफ से टकराया था। तो एक ज़ाहरी सतह के ऊपर जो चीज़ें हमें नज़र आ रही हैं और एक उसकी गहराई में जाके जिन चीज़ों का हम मुशाहिदा करते हैं। तो मादी तरक्की जो है बहुत ज़रूरी है, वो होनी चाहिए। टेक्नोलॉजी है या इस तरह की चीज़ें जो हमारी ज़िंदगी को आसान बनाती हैं, बिल्कुल ज़रूरी हैं, बहुत ज़रूरी हैं। उससे ज़्यादा ज़रूरी जो है वो हमारी रूहानी तरक्की है, ज़हनी फरासत। अब अगर आप यानी कतगलामी के माध्यम चाहते हुए, यानी हमने जहाँ तवज्जो देनी है या कोशिश करनी है मादी तरक्की के लिए, साथ साथ रूह का इंतज़ाम भी जारी रखना है। बिल्कुल, यही आप कहना चाह रहे हैं। और वो इस वजह से, क्योंकि असल में जो रूह का इर्तकाज है या रूह की जो तरक्की है, वो इंसान को सुकून फराहम करती है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं तुम्हें सब कुछ दे दूंगा, लेकिन एक चीज नहीं दूंगा, वो है सुकून। वो सुकून मिलेगा मेरी याद से, और याद ये नहीं जिस तरह हम तस्बीह लेके बैठ जाते हैं, सुभान अल्लाह, इधर टीवी देख रहे हैं, उधर मोबाइल फोन पे बात कर रहे हैं, और ये मतलब हम समझ रहे हैं कि ये जिक्र हो रहा है। असल में तो वही है कि अपने अंदर झांकना और उस जात के साथ कनेक्ट हो जाना जिससे हम टूटे थे। इकबाल का ये एक बहुत खूबसूरत शेर है, वो कहते हैं कि कभी छोड़ी हुई मंजिल भी याद आती है राही को, खटक सी है जो सीने में गमे मंजिल ना बन जाए। वो कहते हैं कि याद आया तुम्हें कि तुम्हें जन्नत से निकाला गया था, जन्नत में कितने आराम से मज़े में थे हम, वहाँ पे सुकून था। इंसान अब इस दुनिया को जन्नत बनाने में लगा हुआ है, एक चीज़ वो गलती कर रहा है, यहाँ पे सारी आसाइशें तो वो जन्नत वाली पैदा कर रहा है, लेकिन जो वो उसके साथ ताल्लुक था ना, वहाँ वो जन्नत कहलाती इसलिए है क्योंकि वो उसके करीब। सुभान अल्लाह, बहुत खूब, बहुत खूब, जज़ाकल्लाह खैर, बड़ी खूबसूरती से आपने इस नुक्ते पर रोशनी डाली। अच्छा, मुझे ये फरमाइएगा कि मौजूदा माशरे में ये जो मफाद परस्ती हमें नज़र आ रही है, देखने को मिल रही है, ख़ुदगर्ज़ी कह लें आप जिसे या कोई भी नाम दे लें, इसके जो असबाब हैं आप उन्हें क्या समझते हैं? मैं आपसे ये जानूंगा, लेकिन मुझे यहाँ इजाज़त दीजिए, वक्त हुआ है एक ब्रेक का। नाज़रीन, गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, हमारे साथ रहिएगा, यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का। बोले दिल की बोलियां, जायके की जुबान है शमा, बोले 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 दिल बोले शमा, कोई नशी आई लव यू कहे। सुबह है
ट्वाइस हेल्थ फॉर्मूला के साथ शमा कुकिंग ऑयल एंड शमा बनास्पति बोले दिल की बोली। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम में एक मरतबा फिर आपको खुश आमदीद कहता हूँ। नाज़रीन मोहतरम, इफ्तार का वक्त करीब है। मैं हसब मामूल एक मरतबा फिर याद दहानी कराता चलूँ, हमने प्रोग्राम के आखिर में इज्तमाई दुआ करनी है। घरों में मौजूद मैं अपनी माओं बहनों बेटियों से गुजारिश करूँगा अपने काम को अपनी तैयारियों को मुख्तसर करके जल्द अज़ जल्द हमारे साथ दुआ में शरीक हो जाएँ। और इस वक्त भी बहुत अहम मौजू पर गुफ्तगू हो रही है। मैं घर में मौजूद तमाम अफराद से, न सिर्फ अपनी माओ बहनों बेटियों से बल्कि अपने भाइयों से, बुज़ुर्गों से, बेटों से भी गुजारिश करूंगा कि मसरूफ़ हैं, काम जो भी कर रहे हैं, लेकिन तवज्जो हमारे साथ रखिए। बहुत अहम मौजू है जिस पर गुफ्तगू हो रही है। इंशाल्लाह अगर हम इस माह मुकद्दस में, जिसे तरबियत का महीना कहा जाता है, हम अगर इस माह मुकद्दस में अपनी ज़िम्मेदारियों को समझ लें, जहाँ हमें हुकूकुल्लाह अदा करने हैं, इबादात अदा करनी है, इबादात के साथ साथ हम अपनी घरेलू और माशरती ज़िम्मेदारियों को समझकर आसान तरीके से अदा करना शुरू कर दें, तो यकीनन हमारा माशरा जो है वो एक सेहतमंद माशरा बनकर रह जाएगा। इसी मौजू पर हम गुफ्तगू के सिलसिले को मज़ीद आगे बढ़ाते हैं और वकार तैयब से जानेंगे कि माशरे में मौजूद मफाद परस्ती और ख़ुदगर्ज़ी जो हमें देखने में मिलती है, इसके बुनियादी असबाब क्या हैं, फरमाइएगा। अब रूहान साहब, ऐसे ही नहीं कहा गया कि नफ्स जो है इंसान का सबसे बड़ा दुश्मन है? यानी उससे जो ख्वाहिशात इंसान के अंदर जन्म लेती हैं, तो इंसान अपने मौजूदा वसाइल के अंदर रहते हुए उनको हासिल करने की कोशिश करता है। अब मसला ये कि जिस तरह हम ये मादी तरक्की की भी बात कर रहे हैं, तो इसी मतलब हमारे मुआशरे में ही मुख्तलिफ तबकात मौजूद हैं। एक वो तबका है, मसलन मैं अगर देखूं तो इस चिलचिलाती धूप बाहर, मतलब धूप के अंदर मैं अपनी एसी वाली गाड़ी के अंदर बैठकर आया हूं, तो बाहर वो लोग भी हैं जो साइकिल के ऊपर चल रहे हैं। क्या या हम इस तरह एसी वाले कमरे के अंदर बैठ के और इन लाइट्स में और ये सारा प्रोग्राम कर रहे हैं, अच्छे कपड़े हमने पहने हुए हैं ईद वाले दिन हमने, तो वो लोग हैं जो नहीं इसको अफोर्ड कर सकते, तो उनको देख के भी उनका दिल ललचाता है। नफ्स जो है वो असल में हमें ख्वाहिशात के ऊपर उभारता है। अब मसला ये है कि इंसान, या तो बहुत से लोग ऐसे हैं जो अपने वसाइल के अंदर उनको पूरा नहीं कर पाते, उसके अंदर फिर इंसान के अंदर दो ख्वाहिशात जन्म लेती हैं। एक तो ख्वाहिश यही होती है कि मैं कुछ करूँ, कि मैं किसी तरह से इस चीज़ को हासिल करूं। दूसरी ख्वाहिश ये होती है कि जो इसके पास है मैं उसको छीन लूं। मफाद अपना जो है उस पे मुकदम आ जाता है। अब वहाँ पे जहाँ आपको मौका मिले, किसी भी दफ्तर के अंदर, किसी कारोबार में कोई मशवरा देते हुए, या इस तरह की बहुत सारी मिसालें मौजूद हैं, वहाँ पे आप बजाय इसके कि दूसरे का भला करें, वहाँ पे हम सबसे पहले अपने मफाद को मुकदम रखते हैं कि मेरा फ़ायदा इसमें कैसे होगा, अपनी ख्वाहिशात को मद्देनजर, और उसके लिए हम दूसरे को नुकसान पहुँचाते हैं। बिल्कुल, तो ये सारी चीज़ें जो है ना, असल में ये नफ्सा नफ्सी का जो दौर है वो इसलिए कि ख्वाहिशें हमारी बढ़ती जा रही हैं। आज मेरे पास अगर 50,000 वाला मोबाइल है, कल मुझे 1,00,000 वाला चाहिए। आज अगर मेरे पास 15,00,000 की गाड़ी है, तो मुझे 25,00,000 की गाड़ी चाहिए। उसके अंदर मुझे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा बटोरना है। फ़ायदे के बगैर अब हम ना किसी को फ़ोन करते हैं, ना किसी से मिलते हैं, ना किसी से ताल्लुक़ रखते हैं। सीधी सीधी हमारी ये ख्वाहिशात जो हैं वो असल में हमें चैन से नहीं बैठने देती, और ये मुफाद परस्ती मैं समझता हूँ कि बुनियाद है, और शायद यही वजह है हमारे बेसुकूनी की भी। बेसुकूनी आपने फरमाया ना, इसकी वजह से हम लोगों से दूर हैं, और जो आपने अपना ज़ाती तजर्बा शेयर किया कि चंद लोगों के साथ ना, अल्हाकुम तकासिर हत्ता जल तुम मुकाबिल, ज्यादा की ख्वाहिश ने तुमको बीमारी में मुब्तला कर, ये तो तुम्हें कब्र तक पहुंचा। यानी इंसान मरते दम तक, इंसान ने तो अगर आप देखें कि कब्र के अंदर भी, मतलब जाते हुए भी और मरने के बाद भी, कुछ लोग तो अब वसीयतें करके जाते हैं, मेरी कब्र के ऊपर ये लगा देना, ये लगा दे, मतलब इंसान को कब्र तक
सुकून नहीं है, उसको कुछ ना कुछ चाहिए। तो ये हम अपना सबसे पहले मुफाद अच्छा, ये फरमाइएगा ये जो मौजूदा टेक्नोलॉजी का दौर है जी, आपने भी थोड़ी देर पहले जिक्र किया कि गैजेट्स जो हैं वो एक से एक हमारी ज़िंदगी में आते चले जा रहे हैं और ज़िंदगी का लाजमी हिस्सा बनते जा रहे हैं, क्या कहीं ना कहीं आपको लगता है कि ये भी इस मुआशरती बिगाड़ का सबब हो सकते हैं? मतलब एक एक रुख तो है, यकीनन आसानी ला रहे हैं, लेकिन इसका दूसरा पहलू अगर देखा जाए कि हो सकता है हमारी जानिब से गैर ज़रूरी इस्तेमाल या बेवक्त इस्तेमाल या कोई ऐसी चीज़ें कोई बनती हैं। इसका जवाब बड़ा खूबसूरत है। हमारा जो मौजू है आज का हुकूक लिबाद वो उसी के अंदर छुपा हुआ है। मसला ये है कि हमने एक खूबसूरत जुमला है किसी ने कहा था कि चीज़ें इस्तेमाल के लिए होती हैं लोग प्यार के लिए। क्या बात, आजकल हमने चीज़ों से प्यार करना शुरू कर दिया है और लोगों को इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है। इस जुमले को मैं आपके जुमले को फिर रिपीट करूँ, यकीनन ये जो है वो अगर इसको हम अपने जहन में रख लें जी, जी। दिलो दिमाग में हर कदम उठाते हुए तो हमारे बहुत सारे मसाइल जो हैं इससे हल हो जाएंगे। वकार तैयब साहब ने फरमाया कि कहा यह जाता है, सियाने ये कहते हैं कि चीज़ें इस्तेमाल के लिए और लोग प्यार के लिए, मगर फी ज़माना हमारा तरीका ये बन चुका है कि हम चीज़ों से प्यार करने लगे हैं। नाज़रीन, मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह ये माह रमज़ान हमारे लिए, हमारे दिलों के लिए, हमारे जहनों के लिए मुस्बत तब्दीलियों का पैगाम लेकर आएगा। शर्त इस अमर की है कि हमें आगाज़ करना होगा। आपकी गुफ्तगू से मेरे जहन में एक शेर आया अल्लामा इकबाल का, अगर आपकी इजाज़त हो जी, जी। फरमाते हैं, है दिल के लिए मौत मशीनों की हुकूमत, एहसास मुरव्वत को कुचल देते हैं आलात। नाज़रीन, एहसास को ज़िंदा रखना है हमें और इंसान एहसास से ही है। हम चलते हैं अली इमरान मुमताज़ की जानिब, इनसे भी जानेंगे। अली साहब, आप किस नज़र से देखते हैं ये जो मुआशरे में मौजूद मफाद परस्ती का अंसर है और दूसरों पर ख़ुद को मुकद्दम करने का जो हमारे अंदर एक रवैया आ चुका है, इस पर आप क्या कहेंगे? वकार साहब ने बिल्कुल सही बात की कि मफाद परस्ती के हवाले से जो इन्होंने कहा है कि नफ्स, हम अपने नफ्स पर काबू पा लेंगे ना तो मफाद परस्ती पर भी काबू पाया जा सकता है। जिससे अल्लाह का डर और उसका डर नसीब हो जाए ना, वो मफाद से ऑटोमेटिक दूर हो जाएगा। इन दो चीज़ों की हमारे यहाँ कमी है। मैंने खुद, मेरा अपना नज़रिया है, मेरी अपनी सोच है कि जिसके दिल में अल्लाह का डर होगा ना, वो कभी किसी को नुकसान नहीं पहुँचाएगा, हमेशा दूसरों का फ़ायदा सोचेगा, अपने फ़ायदे को ख़त्म कर देगा। मफाद परस्ती इसी तरीके से ख़त्म होगी कि हमारे दिल में अल्लाह का डर हो और सही मानों में हो। हम अल्लाह से डरने का ऐलान तो बाकायदा करते हैं लेकिन दूसरों के हकूक़ मारते हैं और दूसरों से अपने मफाद की खातिर मुलाकातें करते हैं और उनसे जब हमारा मफाद निकल जाता है हम खामोशी से पीछे हट जाते हैं। अल्लाह ताला ने कहा है कि एक दूसरे से मेल जोल रखो। छह हकूक बताए थे कि सबसे पहला हक सलाम दुआ करना है, तो जब हमारा मफाद निकल जाता है हम सलाम दुआ से भी चले जाते हैं। मफाद परस्ती का खात्मा भी यही है कि हम अपने नफ्स पर काबू पाएँ। जब हम अपने नफ्स पर काबू पा लेंगे और अपने दिल में ये डर पैदा कर लेंगे कि वो रब मौजूद है और वो अल्लाह है जिसने हमारे एक एक लम्हे को उसके हिसाब से हमें यानी कि सजा व जजा देनी है, जब ये डर दिल में आ गया तो हम ऑटोमेटिक रब के दर पर झुक जाएंगे। जब उसके दर पर झुकेंगे तो मफाद परस्ती का खात्मा हो जाएगा। हम दूसरों के हकूक पर भी बाकायदा तौर पर तवज्जो देंगे और उनके हकूक पूरे करने की कोशिश करेंगे, भले हमें हमारे हकूक ना मिल रहे हों, हम दूसरों का ख्याल रखेंगे। इस दुनिया में हम आए भी दूसरों के लिए हैं। ये दरख्त है, इसका साया भी दूसरों के लिए, हवा भी दूसरों के लिए, तो ये इंसान भी तो दूसरों के लिए आए हैं ना। लेकिन हम मफाद के चक्कर में ना दूसरों को फ़ायदा नहीं देते, अपना फ़ायदा उठाते हैं। ये सिलसिला ख़त्म हो जाए तो जो अब सुकून की इन्होंने बात की थी कि सुकून नहीं है, वो इसी वजह से नहीं है। 90% लोग ऐसे हैं जो बेसुकून हैं, जिनकी रात की नींदें हराम हो चुकी हैं। रात को उनको नींद नहीं आती, टैबलेट यूज़ करते हैं, अक्सर दोस्त अहबाब मुलाकात करते हैं, रात को अक्सर एक एक दो बजे कॉल आ जाती है, नींद नहीं आ रही, टैबलेट्स भी नहीं है। तो मैं उनको एक ही बात करता हूँ, टैबलेट्स का सहारा छोड़ो, तहज्जुद का टाइम है, तहज्जुद पढ़ो, देखो तुम्हें सुकून से नींद आएगी। क्या बात है, क्या बात है। वकार साहब, मैं आपसे ये जानना चाहूँगा, आप ये फरमाइएगा कि ये जो हमारे मुआशरे में अभी बात हो रही है वक्त की भी और साथ वक्त बिताने की, अपने वालदैन के हवाले से भी हम लोग शायद कहीं इस गफलत का शिकार हैं कि हम उनकी ज़रूरत के लिए जो मुहैया कर सकते हैं अपने दिए हुए रिस्क में से, वो तो हम उनको दे देते हैं और उसके बाद हम समझते हैं कि हम ओहदा बरा हो गए अपनी ज़िम्मेदारियों से, लेकिन हमारे पास भी शायद वक्त नहीं होता
यानी बहाना हमारे पास यही होता है, उनके साथ बैठने के लिए वक्त नहीं होता, उनकी बात सुनने के लिए वक्त नहीं होता। तो ये तर्ज़ अमल जो है इस पर ज़रा रोशनी डालिए कि इसको कैसे बेहतर किया जा सकता है और इसकी कितनी अहमियत हो सकती है हमारी कामयाबियों में। अभी जिस तरह आपने वो शेर भी बयान किया, एहसास मरवत को कुचल देते हैं आलात, आलात बात नहीं करते। इंसान ने असल में ख़ुद को एक फरेब में मुब्तला कर रखा है बहुत से गैजेट्स और इन चीज़ों की वजह से। आसाइशें, दुनिया में ये रिसर्च हुई साइकोलॉजी के हवाले से कि आप एक कमरा, उसके अंदर दुनिया जहान की तमाम अशिया और तमाम सब कुछ मतलब उसमें ना प्रोवाइड कर दें, तमाम आसाइशें, और अगर आपको कहा जाए, और ये हमारा करंट सिनेरियो जो है ये इस चीज़ की मिसाल है कि हमारे पास तमाम आसाइशें हमारे घर में मौजूद हैं, सब कुछ है, इंटरनेट है, नेटफ्लिक्स, यूट्यूब, और हम पूरा दिन हमें कोई काम भी नहीं करना है, लेकिन उसके बावजूद हम उकता चुके हैं। हमारे वालदैन के साथ भी यही मामला है, सारी ज़िंदगी उन्होंने हमें पाला पोसा बड़ा किया, उन्हें हमसे असल में वो आसाइशें नहीं चाहिए, पैसे नहीं चाहिए, उन्हें हमसे वक्त चाहिए। इंसान अगर आप देखें तो दो पौधे, अगर एक खाली पौधा, मैं आज कुछ दिन पहले ही एक वाक्या पढ़ रहा था कि अगर एक पौधा अकेला पड़ा हुआ है तो वो कुछ दिन बाद मुरझा जाता है, उसको भी दूसरे पौधों का साथ चाहिए। जानवरों को दूसरे जानवरों का साथ चाहिए, तो इंसानों को भी दूसरे इंसानों का साथ चाहिए। एक रिसर्च हुई, उसके अंदर यही बताया गया कि एक लाफ्टर थेरेपी, एक मेडिकल में टर्म यूज होती है, उसके अंदर यही है, या सिंपथी, उसमें ये कि आप मरीजों से जाके बात करें, जो बुजुर्ग लोग हैं, जो बेशक मरने की दहलीज पे है, आप उनसे जाके बात करें, उनसे सुनना, लिसनिंग स्किल जो है वो एक बहुत बड़ी स्किल है। आप जब उनसे सुनते हैं, वो अपने दिल की सारी बातें निकालते हैं, तो वो असल में अंदर से खुद को लाइट फील करते हैं। वालदैन के पास बैठना, उनसे बातें करना, और इसलिए तो नहीं कहा गया कि उनको एक नज़र मोहब्बत भरी नज़र से देखना हज का मकबूल हज का सवाब है, ऐसे तो नहीं अल्लाह ताला ने कहा। मेरा जी चाह रहा है कि वक्त की किल्लत है, जी चाह रहा है कि एक एक जुमले को ना रिपीट किया जाए बार बार। तो जज़ाकल्लाह खैर, मैं आप दोनों के लिए बहुत ममनून हूँ। मैं एक और बात आपसे जानना चाहूँगा, ये फरमाइएगा, ज़िक्र हो रहा है मफाद परस्ती का, और हम मुशाहदे में ये आ रहा है कि हम अपना मकसद हासिल करने के लिए या अपना फ़ायदा हासिल करने के लिए दूसरे को नुकसान पहुँचाने से भी गुरेज नहीं करते। मैं ये जानना चाहूँगा, आप थोड़ा सा इस पर रोशनी डालिए कि क्या इस तर्ज अमल के नतीजे में वाकईतन वो कामयाबी हमें मिल जाती है जिसके हम मुतलाशी होते हैं। एक मुझे छोटा सा वाकया याद आ रहा है। जी ज़रूर। वैसे तो बहुत सारे वाकयात हम कहते हैं कि हमारे जहन की इख्तरा होती है, लेकिन अगर वो अक्ल के ऊपर दलील करते हैं तो उसको मान लेना चाहिए। एक गांव के अंदर एक किसान था, और वो मुसलसल 10 साल से बेहतरीन किसान का अवार्ड जीत रहा था कि उसकी फसल जो थी वो सबसे बेहतरीन बन रही थी। तो एक रिपोर्टर उसके पास आया और उसने कहा, क्या टेक्नोलॉजी है आपके पास, क्या टेक्निक है आपके, आपकी फसल हर साल बेहतरीन होती है। वो कहते हैं कि मैं अपने सबसे बेहतरीन जो बीज हैं कुछ अपने पास रख के और कुछ अपने आसपास के जो खेत वाले हैं मेरे किसान हैं उनको दे देता हूं। होता ये है कि जब हवा चलती है तो उनके पोलन ग्रेन्स उड़ के मेरे खेत के अंदर आते हैं और वो मेरे खेत को भी बेहतर कर देते हैं। क्या बात है। डाइवर्सिटी, या अगर आप किसी और को फायदा पहुंचा रहे हैं तो वो फायदा लौट कर आपके पास आएगा। क्या बात है, क्या बात। मफाद परस्ती के ऊपर मैं सिर्फ, या हकूक के ऊपर, या हमारा जो एक ज़हनी इंतशार है, या हमारा इवन ट्रैफिक का निज़ाम है, ज़ाहरी तौर पे मैं यही आपको कह सकता हूँ, आप एक असूल अपना लें, जिस तरह मैंने सलाम का बताया कि वो उससे कॉन्फिडेंस पैदा होता है। आप ट्रैफिक के अंदर एक असूल अपना लें, और वो असूल है दूसरे को रास्ता देने का। क्या बात है। आप दूसरे को रास्ता दें, आपको खुद ब खुद रास्ता मिल जाएगा। इसी ये हकूक वाला, हकूक का मामला भी यही है। क्या बात है। दूसरों के हकूक पूरे करते रहें, आपका हक कभी गजब नहीं होगा। क्या बात है, क्या बात है। जज़ाकल्लाह। अली इमरान साहब, थोड़ा सा जरा इस अमर पर रोशनी आप भी डाल दें कि आप इस नुक्ता नज़र को, इस बात को किस एंगल से देखते हैं कि दूसरे खुद की तरक्की के लिए, अपने मफादात के हुसूल के लिए दूसरे का रास्ता काटने से वाकईतन तरक्की हासिल की जा सकती है। देखिए जी, किसी का रास्ता काटने से वक्ती दिली सुकून तो मिलता है, लेकिन वो रूहानी सुकून नहीं होता। रूहानी सुकून के लिए ज़रूरी है कि हम किसी का रास्ता ना काटें। अगर हम किसी के लिए आज कुछ कर रहे हैं ना, तो वो रब हमारे लिए किसी को भेजेगा जो हमारे लिए करेगा, हमारी कामयाबी के लिए सोचेगा। जब हम किसी और के लिए नहीं सोचेंगे ना, तो हमारे लिए भी कोई नहीं आएगा। मफाद परस्ती का खात्मा भी इसी सूरत पर हो सकता है कि हम दूसरों के हकूक अदा करें, हमें हमारे हकूक मिलते रहेंगे।
जब हम हकूक अदा नहीं करेंगे तो दूसरों के हकूक जब अदा ही नहीं हो रहे तो हमें हमारे हकूक कैसे मिलेंगे और बेसकूनी से कैफियत रहेगी। अगर हम मार धार करके कांट छांट करके किसी के साथ बुरा करके अपने हकूक हासिल कर भी लेते हैं, ये हकूक नहीं होता, ये मफाद होता है और हम खुश होते हैं, लेकिन वो रूहानी खुशी नहीं होती। रूहानी सुकून फ़ायदा हो सकता है, वक्ती फ़ायदा है, रूहानी खुशी नहीं। रूहानी खुशी इसी में है कि रास्ता दे दो, जैसे वकार साहब ने फरमाया रास्ता दे दो। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये हदीस मुबारका जो मैंने प्रोग्राम के शुरू में भी कोट की कि आप नबी करीम अलैहि वसल्लम ने कितने खूबसूरत तरीके से उभारा है अमल पर दूसरों के लिए कि अपने लिए जो है पसंद करो वही अपने मुसलमान भाई के लिए। क्या बात है, सुभान अल्लाह। रखा ना इसमें तो हम यानी कि बाकायदा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि किसी अरबी को अजमी पर कोई फोकियत नहीं, सब बराबर हैं, सब इंसान बराबर हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं अब ऊंच नीच जात पात ये तमाम चीज़ें वापस आ चुकी हैं। यानी फरमाया अगर कोई बेहतर है तो बस वही बेहतर है जो तकवा में बेहतर है, बस वगरना सब बराबर हैं। अच्छा वकार साहब, थोड़ा सा मैं आपसे जानना चाहूँगा, बिल्कुल आखिरी लम्हात हैं और रमज़ान मुबारक को हम बोलते हैं कि ये तरबियत का महीना है, ट्रेनिंग का महीना है। हमारे ये मौजू मुंतखब करने का मकसद भी यही था कि हम सिर्फ अपनी इबादत को मतलब ना देखें, इसको ये ना समझें कि जस्ट इसमें हमने रोज़ा रखना है, नमाज़ पढ़नी है, तहज्जुद की नमाज़ को इख्तियार करना है या तरावी का अहतमाम करना है। यकीनन ये सारे काम हमें करने हैं, अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक दे। आधा जो है वो रमज़ान, आधे से ज़्यादा रमज़ान हमसे रुखसत हो चुका, दूसरे अशरे का भी इख्तिताम है और अब आखिरी अशरा शुरू होने को है। तो लेकिन इस रुखसत होते माह रमज़ान के साथ के मुबादा खुदा जाने, उसका एहसान है उस रब का कि हम सबको ये माह रमज़ान नसीब फरमाया। अल्लाह जाने कि आइंदा माह रमज़ान हमारे नसीब में है कि नहीं। अभी दो दिन पहले भी यहाँ बात हो रही थी कि 16 रमज़ान को जो है वो अमजद साबरी उससे एक दिन पहले या उसी शब जो है वो प्रोग्राम में बैठे थे, तो अगला रमज़ान तो दूर की बात है, अगला दिन भी जो है वो उनको नसीब ना हुआ। बहरहाल उनकी जो वफ़ात है वो एक दुनिया के लिए हसरत का सबब है कि सुभान अल्लाह ताला ने रमज़ान मुबारक में जो है वो उन्हें अपने पास जो है वो बुलाया। इस तरह से इसी तरह से वो बहुत सारे लोग हमसे रुखसत हो जाते हैं, हमारे साथ पिछली दफ़ा थे, इस दफ़ा नहीं है। तो ये मौजू मुंतखब करने का मकसद यही था कि हम इन इबादात के साथ साथ अपने गिर्द व पेश पर भी जो है वो नज़र दौड़ा कर, और जहाँ कहीं हमसे गफलत हो रही हो हम जो है वो साथ इस पर भी कायम हो जाए कि अल्लाह ताला हमसे राज़ी हो जाए, कहते हैं उसके बंदे राज़ी हो जाएँ, उसकी मखलूक राज़ी हो जाए तो वो भी राज़ी हो जाए। तो आप की जानिब इसलिए आ रहा हूँ, आप माशाल्लाह ट्रेनर हैं, लाइफ कोच हैं और नेशनल और इंटरनेशनल जो है वो आपने ट्रेनिंग पर कई एक सर्टिफिकेट्स और अवार्ड्स हासिल कर रखे हैं। मेरी दुआ है अल्लाह ताला आपकी, आप दोनों की इज़्ज़त में और ज़्यादा इल्म में सेहत में बरकतें अता फरमाए। आप ये फरमाइएगा हमारे नाज़रीन को ना एक रोड मैप दें कोई, कि ये स्टेप्स दें कि ये चीज़ें हैं इनको शुरू कर दें, अल्लाह भी राज़ी है और बंदे भी इंशाल्लाह। बहुत आसान है, आप ह्यूमन राइट्स की जब हम बात करते हैं यूनाइटेड नेशंस में भी, और बहुत सारे ह्यूमन राइट्स का चार्टर एक मौजूद है, हकूक की हम जब बात करते हैं, हकूक वाली बात की, तो हम कहते हैं कि जो हमारे साथ वाली कुर्सी है या जहाँ पे हमारा साया पड़ रहा है वहाँ से दूसरे शख्स के हक शुरू हो जाता है। एक लिस्ट बना लें, इंसानी दिमाग की एक बड़ी खामी है कि वो भूल जाता है। आप एक लिस्ट बना लें कि ये हकूक हैं जो मुझे असल में दूसरों को अदा करने हैं, वो हकूक वो होने चाहिए जो आप खुद अपने लिए। जी थोड़ा सा ऐड करूँ, आप ये तफसील तो दे रहे हैं ना, दूसरों को भी ज़रा वजाहत कर दें उसमें किस किस का दर्जा कैसे है, मतलब जैसे हमारे वालदैन हैं, रिश्तेदार हैं, हमसाए हैं, थोड़ा सा इस पर भी अपने आप से शुरू करें। ठीक, आपका भी हक है, सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला फरमाता है अपनी जानों पर जुल्म मत करो, आपसे अपनी जात से शुरू करें, ये दायरा इस तरह से बढ़ता है, सुभान अल्लाह। उसके बाद आपके वालदैन, ये मौजू अपनी जात का भी इतना तफसील तलब है कि अलग से बहुत वसी मौजू है। अपनी जात से शुरू करें, आप अपने साथ क्या कर रहे हैं, उसके बाद अपने वालदैन हैं, हमारे बहन भाई हैं, और उसके बाद हमारे हमसाए हैं, ये दायरा बढ़ाते रहे, हमारे हमसाए हैं, फिर हमारा शहर है, फिर हमारा मुल्क है, और इस तरह से हमारे रिश्तेदार हैं, वो नादिर गरीब लोग हैं जो हमारे अंडर काम कर रहे हैं। हो सकता है मैं एक बड़ी पोस्ट पे हूँ तो मेरे अंडर वो लोग काम कर रहे हैं, बहुत से मेरे अंडर मतलब स्टाफ है, या मैं एक बिजनेस मैन हूँ तो मेरे वर्कर्स हैं, ये सब हर एक शख्स जिस हर एक जिंदा शख्स और हर एक चीज़ जिसको आप जिंदा देखते हैं, चाहे वो पौधे हों, जानवर हों या इंसान हों, उनका कोई ना कोई हक है, उनको लिख लें। यानी जो हमारे गिर्द व पेश जो हमसे मुतालिक चीजें और लोग हैं उनकी लिस्ट बना लें, लिस्ट बना लें, हेडिंग्स दें, फिर आगे उनके हकूक लिखने। अच्छा, अब इसके करना क्या है कि आपने तरबियत की बात की,
तरबियत कहते हैं या आदत जो डेवलप होती है वो होती है डिसिप्लिन से, मतलब मैं कोई काम रोजाना की बुनियाद पर करता रहूं वो मेरी आदत बन जाएगी। ठीक है, आप उस लिस्ट को अपने साथ रखें, जहां पे भी वो चीज अप्लाई करने का वक्त है, आप अपने दोस्त से मिलते हैं, आप अपने हमसाये से मिलते हैं, आप रोड से गुजर रहे हैं, यहाँ तक कि हमारे तो इस्लाम के अंदर ये भी बताया गया कि अगर तुम पत्थर देख रहे हो रास्ते के ऊपर तो उसको भी हटा दो, उसके ऊपर भी सवाब अल्लाह ताला ने रखा है, यानी कि वो भी एक हक है हमारा, यानी हमारा फर्ज है और किसी और का हक है कि वो हम उसे उससे बचा सकें। तो ये एक डिसिप्लिन है, इस डिसिप्लिन को जब हम अपनी ज़िंदगी पे नाफिज़ करेंगे आज से अभी से, हमारी उम्र चाहे 50 साल है या 15 साल है, तो वो एक ना एक दिन हमारी आदत बन जाएगी और यही आदत हमारी अगले नस्लों को जब ट्रांसफ़र होगी, पूरी नस्ल जब इस आदत के ऊपर वो डेवलप हो चुकी हो, इस तरह की तरबियत याफ्ता नस्ल आएगी, तो आप ज़रा सोचें कि किसका हक मारा जाएगा, सबको अपने हक मिल रहे होंगे। यकीनन यकीनन, जज़ाकअल्लाह खैर। जी तो चाह रहा है कि गुफ्तगू के इस सिलसिले को मज़ीद जारी रखा जाए, यकीनन बहुत सारे पहलू हैं जो अभी भी तिश्ता तलब हैं, लेकिन नाज़रीन मोहतरम इस प्रोग्राम में इस मौजू के इंतखाब करने का मकसद सिर्फ ये था कि हम आपके लिए, सारी उम्मत मुस्लिमा के लिए, जहाँ जहाँ अपने हम भी अपने आप से शुरू करते हुए जितने भी लोग हमें इस वक्त देखने वाले हैं सुनने वाले हैं उनके लिए भी एक सवाल छोड़े जा रहे हैं कि हाँ, हमें इस पहलू को भी नज़रअंदाज नहीं करना, आगाज़ कर देना है, हमें दूसरों के हुकूक़ अदा करने का, और जिनमें जैसे कि गुफ्तगू में आया कि सबसे पहले अपने आप से आगाज़ करते हुए सबसे अहम चीज़ ये है कि हमने अपने वालदैन को, अपने रिश्तेदारों को वक्त भी साथ देना है। हम आखिरी लम्हात में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में हम सब मिलकर बढ़ेंगे दुआ के लिए, अपनी झोलियाँ अपने दिलों को दिमागों को उसकी जनाब में फैलाते हुए झुकाते हुए आजिज़ी के साथ दुआ करेंगे। हमारी दुआ के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के जनाब में हाथ बुलंद करें, हम सब आपके साथ शरीक हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नाका हमीदुन मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नाका हमीदुन मजीद। या अल्लाह, या रहमान, या रहीम, या हयो, या कयूम, बेरहमतिका अस्तगीसु, सुभानल्लाह व बिहम्दिही सुभानल्लाह अलअज़ीम, ला इलाहा इल्ला अंता सुभानका इन्नी कुंतुम मिनज़्ज़ालिमीन। ए अल्लाह, नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के सदक़े बीमार लोगों को सेहत कामिला अता फ़रमा। ए मेरे अल्लाह, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के सदक़े बे औलाद शादीशुदा जोड़ों को औलाद की खुशी नसीब फरमा। ए अल्लाह, इस माह रमज़ान के सदक़े नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के सदक़े मुश्किल में फंसे हुए इंसानों की मुश्किलात का खात्मा फरमा और उन्हें आसानियाँ अता फरमा। ए मेरे अल्लाह, इस माह रमज़ान के सदक़े, आज के इस दिन के सदक़े ये दुआ कबूल फरमा कि कोरोना जैसी मौज़ी मर्ज़ जो इस पूरी दुनिया में इस वक्त छाया हुआ है, इस मौज़ी मर्ज़ की वजह से जो जो इंसान हलाक हो चुके हैं उनकी मफ़रत फरमा। ऐ मेरे अल्लाह, इस मौज़ी मर्ज़ की वजह से जो इंसान बीमार हैं उनको सेहत कामिला अता फरमा। ऐ मेरे अल्लाह, हमसे किसी भी किस्म की खता या कोई भूल या चूक हो गई हो तो हमें माफ़ फरमा। इस अफ्तारी के वक्त के सदक़े जितने भी नाज़रीन इस टाइम हमारे साथ मिलकर दुआ मांग रहे हैं, इन सब की दुआओं को कबूल और मंजूर फरमा। आमीन आमीन आमीन। सुभान अल्लाह बिहम्दिही सुभान अल्लाह अल अज़ीम।